India's journey to freedom was a struggle that demanded courage, vision, and relentless leadership. But what happened after we broke free from the chains of colonial rule? As we mark our 78th Independence Day, it's crucial to reflect on the speeches that have shaped the course of our nation. In this deep dive, we are not just revisiting the words of any leaders, but focusing on the longest-serving prime ministers in India's history. You may ask, what's the need for this? Well, their speeches, delivered at critical junctures, offer valuable insights into the evolution of our nation's leadership, the challenges and aspirations that have guided India through decades of transformation. Were they the visionary leaders India needed? Or did they miss crucial opportunities to steer the nation toward greatness? What does India's present leadership envision? Hello and Namaste, I'm Richa Divedi. Today, let's explore narratives they built, the promises they made, and how those resonate with the India of today. Jawaharlal Nehru, the architect of modern India, was known for his grand speeches. Yet, when we analyze them closely, a disturbing pattern emerges: repetition without resolution. Take, for example, his repeated references to inflation. In 1950, he blamed the Korean War for rising prices, and 9 years later, he was still talking about inflation as if it was an external enemy beyond his control. हमेशा हर मुल्क के लिए खाने का सवाल अव्वल होता है. खाने का नहीं बात ठीक होती तो फिर और कैसे? उसी से बंधी हुई बातें मैंने आज जिक्र किया और चीज़ों ज़रूरी चीज़ों के दाम बढ़ने ये भी बेजा बात है. कोरिया में लड़ाई हो, लड़ाई की चर्चा हो, यहाँ फौरन मौका देख के लोग चीज़ों के दाम बढ़ा दें. नो न्यू इनसाइट्स, नो इनोवेटिव सॉल्यूशंस, जस्ट द सेम ओल्ड स्टोरी. Contrast this with Prime Minister Narendra Modi, who has transformed Independence Day speeches into platforms for decisive action. Prime Minister Modi's 2016 speech addressed inflation head-on, acknowledging the problem and outlining clear steps to tackle it. He didn't just talk, he acted. That's the difference between rhetoric and responsibility. पहले की सरकार में इन्फ्लेशन रेट 10% को भी पार कर गया था. हमारे लगातार कदमों के कारण इन्फ्लेशन रेट हमने 6% से ऊपर जाने नहीं दिया. वन ऑफ द मोस्ट क्लियरिंग इश्यूज विद द स्पीचेस ऑफ प्राइम मिनिस्टर्स नेहरू, इंदिरा गांधी एंड राजीव गांधी वॉज देयर टेंडेंसी टू डॉज अकाउंटेबिलिटी. Prime Minister Nehru, for instance, in 1948, acknowledged the problems of inflation and unemployment but offered no concrete solutions. Instead, he deflected responsibility, suggesting that the burden was on the people rather than on his government. वो सपन जो थे, वो थे कि हिंदुस्तान में करोड़ों आदमी, उनकी हालत अच्छी हो, उनकी गरीबी दूर हो, उनकी बेकारी दूर हो, खाना मिले उन्हें, घर मिले रहने को, कपड़ा मिले पहनने को, पढ़ाई मिले सब बच्चों को, और मौका मिले हर एक शख्स को हिंदुस्तान में कि वो तरक्की कर सके, मुल्क की खिदमत करे, अपनी देखभाल कर सके, और इस तरह से मुल्क उठते नहीं हैं थोड़े आदमियों के ऊंची कुर्सी पे हुकूमत के बैठने से. मुल्क उठते हैं जब करोड़ों आदमी खुशहाल होते हैं और तरक्की कर सकते हैं. हमने ऐसा स्वप्न देखा और उसी के साथ कि जब ये दरवाजे खुलेंगे हिंदुस्तान के करोड़ों आदमियों के लिए, तो उसमें लाखों ऐसे निकलेंगे ऊंचे दर्जे के लोग जो कि नाम हासिल करेंगे और दुनिया पर असर पैदा करेंगे. वो बातें अभी दूर हैं क्योंकि हम इन झगड़े फसादों में मुब्तला हो गए, फंस गए, लेकिन उस काम को हमें पूरा करना है. Indira Gandhi in 1973 went a step further, blaming the people themselves for enabling black marketing. It was a classic case of shifting the blame, criticizing the public instead of addressing systemic failures. सबसे बड़ी जिम्मेदारी तो सरकार की है, लेकिन इसमें जनता की भी जिम्मेदारी है कि वो भी इस समय कोशिश करें, निर्णय करें
के वो भी कम खर्चीकरण। हम सबको गुस्सा चढ़ता है जब हम काले बाजार की बात सुनते हैं, जब हम सुनते हैं कि जनता को कमी है, लेकिन बहुत बड़े दाम से वही वस्तुएं दुकान में या दुकान के पीछे बिक रही हैं। और इसमें जरा भी संदेह नहीं मुझे है कि ऐसे लोग जो नाजायज तरीके से सामान को रोकते हैं और ऊंचे भाव से बेचते हैं, वो लोग जो काला बाजार करते हैं, इनसे सख्त से सख्त व्यवहार होना चाहिए, सख्त से सख्त इनको सजा मिलनी चाहिए। इन स्टार्क कॉन्ट्रास्ट, Prime Minister Modi's speeches are marked by a willingness to take ownership. In 2014, he promised that his government would be judged by its actions, not its words. He didn't shy away from responsibility. He embraced it, pushing the bureaucracy to deliver results. जोड़ना चाहता हूँ और उस शक्ति के माध्यम से राष्ट्र कल्याण की गति को तेज करना चाहता हूँ और मैं करके रहूँगा। ये हम पाके रहेंगे, हम करके रहेंगे। ये मैं देशवासियों को विश्वास दिलाना चाहूं। और ये मैं 16 मई को नहीं कह सकता था, लेकिन आज 2.5 महीने के अनुभव के बाद 15 अगस्त को तिरंगे झंडे की सांस से कह रहा हूं, ये संभव है, ये होके रहेगा। पोस्ट इंडिपेंडेंस, इंडिया नीडेड लीडर्स हु कुड इंस्पायर एंड अपलिफ्ट अ नेशन स्कार्ड बाय कॉलोनियल रूल। येट प्राइम मिनिस्टर्स नेहरू, इंदिरा गांधी एंड राजीव गांधी ऑफन फेल शॉर्ट। Prime Minister Nehru, for example, in 1957 spoke of Pakistan as a, I quote, part of us, downplaying the very real threats to national security. His naivete cost India dearly in the conflicts that followed. हमारी लड़ाई दुनिया में किसी मुल्क से नहीं, हमारे पड़ोसी मुल्क हैं पाकिस्तान, जो एक हमारी टुकड़े, हमारे दिल के और बाजू के टुकड़े। कैसे हम सोचें उनसे लड़ना, ये तो एक अपने को ही एक नुकसान पहुंचाना है। और अगर वो हिमाकत से समझें अदावत करना हमसे, तो वो अपने को नुकसान पहुंचाएं। ये अजीब रिश्ता है हिंदुस्तान का और पाकिस्तान का, अजीब रिश्ता के रंजिश भी हो, एक दूसरे के खिलाफ कभी कभी कुछ गुस्सा भी चढ़े, लेकिन आखिर में वो रिश्ता इतना करीब का, हजारों बरस का, कि कानूनों से वो नहीं मिट सकता है। और अगर कोई ज़रा नुकसान हिंदुस्तान को हो, यकीनन वो पाकिस्तान को उसका नुकसान है, और पाकिस्तान को हो तो हिंदुस्तान का। कंपेयर दिस टू प्राइम मिनिस्टर मोदीज स्पीचेस व्हिच आर इन्फ्यूज्ड विद अ सेंस ऑफ नेशनल प्राइड एंड रेजिलियंस। In 2020, as tensions with China escalated, Prime Minister Modi paid tribute to India's soldiers, turning a moment of crisis into a rallying cry for national unity. Sima par bhi desh ke samarth ko chunauti dene ke dusprayas hue, lekin LOC se lekar LAC tak desh ki samprabhuta par जिस किसी ने आंख उठाई, देश की सेना ने, हमारे वीर जवानों ने, उसका उसी की भाषा में जवाब दिया। भारत की संप्रभुता की रक्षा के लिए पूरा देश एक जोश से भरा हुआ है, संकल्प से प्रेरित है और सामर्थ्य पर अटूट श्रद्धा के साथ आगे बढ़ रहा है। Indira Gandhi, during the emergency in 1975, equated the suspension of democracy with a necessary cleansing, as if the Indian people needed to be disciplined like errant children. मुझे खुशी है कि हमने जब से ये आपत काल की घोषणा की, कोई खुशी से नहीं की जैसे मैंने आपसे कहा, लेकिन ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई थी कि हम मजबूर हो गए। ध्वनि संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। जैसे कहते हैं कि हर काले बादल के पीछे रोशनी होती है, वैसे कभी कभी
एक कठोर कदम भी लेना हो, जैसे बीमारी में कड़वी दवा भी पीनी पड़ती है, तो उससे लाभ उठाना चाहिए कि फिर से स्वस्थ हो जाएं, और इस काम में आज सबको पढ़ना है। This top-down patronizing approach stood in stark contrast to Prime Minister Modi's speeches, which speak to the aspirations of ordinary Indians. His emphasis on Atmanirbhar Bharat is a call to action for every citizen to contribute to the nation's progress. आज हर हिंदुस्तान के मन मस्तिष्क को मैं छाया हुआ है। आत्मनिर्भर भारत ये सपना संकल्प में परिवर्तित देख रहे हैं। आत्मनिर्भर भारत ये एक प्रकार से शब्द नहीं, ये आज 130 करोड़ देशवासियों के लिए मंत्र बन गया है। विश्वास है भारत इस सपने को चरितार्थ करके रहेगा, और उसका कारण मेरे देश के नागरिकों के सामर्थ्य पर मुझे यकीन है। मुझे मेरे देश की प्रतिभा पर गर्व है। मुझे देश के युवाओं में, देश की मातृशक्ति में, हमारी महिलाओं में अप्रतिम सामर्थ्य जो है उस पर मेरा भरोसा है। मेरा हिंदुस्तान की सोच, हिंदुस्तान का अप्रोच, इस पर विश्वास है, और इतिहास गवाह है कि भारत एक बार ठान लेता है तो भारत करके रहता है। फाइनली लेट्स टॉक अबाउट मिस्ड अपॉर्चुनिटीज। None of these leaders used their Independence Day speeches to launch mass movements or offer a report card on their past promises. Prime Minister Nehru in 1951 lamented the slow pace of government projects but offered no solutions. It was as if the public was expected to accept inefficiency as a fact of life. गांव में और एक-एक शहर में अगर एक-एक इंसान थोड़ी बात भी करे, मैं मिसाल आपको देता हूं, और ये तजुर्बे से मिसाल देता हूँ, कई हमारे प्रदेशों में, प्रांतों में, खासकर देहातों में हमने प्रोग्राम बनाया कि लोग अपनी मेहनत से सड़कें बनाएं। सड़कें बहुत कम हैं, आप जानते हैं, देहातों में मकान बनाएं, पंचायत घर बनाएं, कहीं कहीं छोटी छोटी नहरें खोदें, कहीं कहीं छोटे स्कूल विद्यालय बनाएं, अपनी मेहनत से, यानी सरकारी तौर से नहीं, सरकारी तौर से उन्हें कुछ मदद मिल जाए, सामान मिल जाए अपनी मेहनत से। चुनाचे हजारों मील सड़कें मुफ्त में उन्होंने लोगों ने बनाई अपने फायदे के लिए। तो अब हम बड़े बड़े नक्शे बनाते और प्लान बनाते कि चलो भाई यहाँ सड़कें बनाने में 50 लाख रुपए या 1 करोड़ रुपए खर्च होंगे, 1 करोड़ रुपए लाओ, और इस तरह वो नक्शे बनते रहते, और हमारे हमारे दफ्तरों में बड़े बड़े फाइल बनते ऊँचे, और उस पर बड़े बड़े नोट लिखे जाते, लेकिन वो सड़कें और वो विद्यालय वो नहीं बनते, या अरसे बाद बनते। ये तरीका है, गवर्नमेंट जरा हल्के चलती है, मुश्किल तो ये है। In contrast, Prime Minister Modi has used his speeches to set clear targets and hold his government accountable. Whether it is the Jal Jeevan mission to provide clean drinking water or the push for Digital India, Prime Minister Modi's speeches are a roadmap for the future, not just a reflection on the past. हमारे हर घर में जल कैसे पहुंचे, हर घर को जल कैसे मिले, पीने का शुद्ध पानी कैसे मिले, और इसलिए आज मैं लाल किले से घोषित करता हूं कि हम आने वाले दिनों में जल जीवन मिशन को लेकर के आगे बढ़ेंगे। ये जल जीवन मिशन, इसके लिए करीब केंद्र और राज्य साथ मिलकर के काम करेंगे, और आने वाले वर्षों में 3.5 लाख करोड़ रुपए से भी ज्यादा रकम इस जल जीवन मिशन के लिए खर्च करने का हमने संकल्प किया। As we look back at the Independence Day speeches of former Prime Ministers Jawaharlal Nehru, Indira Gandhi and Rajiv Gandhi, it is evident that while they had the potential to inspire, certain opportunities to lead with a visionary approach were not fully realized. Their addresses often revisited familiar themes without embracing the urgency for change. Contrasting it with Prime Minister Modi's speeches, we see that his addresses from the Red Fort have shifted the focus
turning the Independence Day address into a platform for setting clear agendas and promoting accountability. India deserved better then, and it deserves better now. As we move forward, let us learn from the past and demand leadership that doesn't just talk, but delivers.